Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحزنون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد انشاءاللہ یہ جو سلسلہ لیکچر کے عنوان سے اس ٹائم پہ ہے اس کا موضوع یا عنوان اخلاق عملی. پہلے ہم یہ طے کر لیں کہ اخلاق عملی کسے کہتے ہیں. اخلاق عملی میں دو چیزیں, پہلے خود اخلاق کسے کہتے ہیں, پھر اس کے بعد یہ طے ہوگا کہ اخلاق عملی علیہ السلام کسے کہتے ہیں. خوب آئیے پہلے دیکھتے ہیں کہ اخلاق کی تعریف کیا ہے, اخلاق کس کو کہتے ہیں. اسلام میں جو بھی ہم انجام دیتے ہیں, جو چیزیں بھی ہم کرتے ہیں, وہ تین حصوں سے خالی نہیں. اسلام سے متعلق, اور کرنی بھی اسلام سے متعلق چاہیے, اس کے علاوہ نہیں کرنی چاہیے. جو بھی ہماری ذمہ داریاں ہیں, جو بھی ہمارے اوپر کام ہے, جو بھی وظائف ہیں, وہ تین حصوں سے خالی نہیں. پہلی چیز ہے عقائد. عقائد کسے کہتے ہیں؟ کچھ چیزیں کہ جن کو پہچاننا, جن کے اوپر ایمان لانا, جن کے جو اسلام کے معارف ہیں, جیسے توحید, عدل, نبوت, امامت وغیرہ, کی درواقع جن بنیاد پہ انسان مسلمان طے ہوتا ہے, یہ عقائد ہیں. یہ ہم کو جاننا چاہیے. خب یہ پہلو بھی ہماری قوم میں افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت زیادہ مضبوط نہیں ہے. اس اعتبار سے مضبوط نہیں ہے کہ ہمارے یہاں عقائد کے کلاسز بہت کم ہوتے ہیں. لہذا توحید وہ جو ماں نے بتا دی ہے وہ تو بچے کو معلوم ہے, لیکن اس کی تفصیل کیا ہے نہیں معلوم, جو کہ توحید عالم اسلام کا اہم ترین اور بنیادی ٹاپک ہے. لیکن یہ وہ چیز ہے کہ جس سے ہم, افسوس کی بات یہ ہے کہ کافی دور ہے. خب پہلی چیز ابھی ہم کو اس پہ عقائد پہ گفتگو نہیں کرنی ہے, صرف تعریف بتا کے آگے بڑھنا ہے. تو پہلی چیز ہو گئی عقائد, وہ معارف کہ جس کو پہچاننا چاہیے, جس پہ ایمان ہونا چاہیے, وہ چیزیں کہ جن کے اوپر ہمارا ایمان ہونا چاہیے, جیسے توحید ہے, عدل ہے, نبوت ہے, امامت ہے, قیامت ہے, پھر اس میں شرک ہے الگ الگ, نبوت میں عصمت ہے وغیرہ وغیرہ, جبر و تفویض کا مسئلہ ہے, پورا ایک لمبا علم ہے, پورا سبجیکٹ ہے. ایک دوسری چیز وہ چیزیں کہ جو انسان کے لیے طے کرتی ہیں کہ انسان کیسا ہے, انسان کے کریکٹر کے حساب سے, انسان کے روحیے کے اعتبار سے, انسان کی عادتوں کے حساب سے, انسان کی خصلتوں کے حساب سے یہ طے کرتی ہیں کہ انسان کیسا ہے. عام طور سے آج کی دنیا میں اس نگاہ سے انسان دیکھا نہیں جاتا ہے. لوگ دیکھتے ہیں کہ مالی اعتبار سے کیسا ہے, باڈی کے اعتبار سے کیسا ہے, کپڑوں کے اعتبار سے کیسا ہے. اسلام اس پہ زیادہ دھیان نہیں دیتا ہے. انسان کریکٹر کے حساب سے کیسا ہے, جو اس کا روحیہ ہے اس کے اعتبار سے کیسا ہے, کردار کے اندرونی جو صفات ہیں ان کے اعتبار سے کیسا ہے, اس کو اخلاق کہتے ہیں. جس پہ ہماری گفتگو ہونی ہے وہ یہ چیز ہے, انسان کے اپنے صفات اندر کی. تیسری چیز کی جس میں ان مسائل پہ گفتگو ہوتی ہے, وہ باتیں ہوتی ہیں کہ ہم کیا کریں کیا نہ کریں, اور جو کریں وہ کیسے کریں.
नमाज पढ़नी है तो ये करना, बिलफर्ज जुआ नहीं खेलना है, तो ये तय होता है इसमें कि क्या करना है क्या नहीं करना है। अब ये तय हो गया नमाज पढ़नी है, नमाज कैसे पढ़नी है, इस इल्म को कहते हैं अहकाम। तो कुल मिला के बुनियादी तौर पे ये तीन चीज़ें हैं कि जो हमसे मरबूत हैं, अकायद, अखलाक, अहकाम। ऐसा नहीं कि ये तीन इल्म हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इल्म इससे ज़्यादा बहुत सारे हैं, लेकिन जो हमसे रिलेटेड हैं वो इन तीन में से किसी में आएंगे। मसलन अगर अहादीस हैं तो या अकायद से मुतालिक होंगी, या अखलाक से मुतालिक होंगी, या अहकाम से मुतालिक होंगी। इन तीन के बाद चौथी कोई शेख नहीं है, चौथा कोई मेयार नहीं है कि जिसमें हम इस्लाम की किसी जिम्मेदारी को देखें। लिहाजा इन तीन चीज़ों को रुमान से, यहाँ एक बात अपने छोटे भाइयों से अर्ज़ करते चलें कि इन तीन चीज़ों के उनवान से ये देखें कि आया जो चीज़ उनको इस्लाम के नाम पे करने को कही जा रही है वो अकायद में है कि अखलाक में है कि अहकाम में है। अगर इन तीन में से किसी में है या उनको लग रही है कि है, तो जो उससे, अब हमारे यहाँ तो हमारे जैसे तालिबे इल्म है, अकायद का मामला हो तब भी हम ही लोग जवाब देंगे, अखलाक हो तब भी, और अहकाम। हौज़े वगैरह में जाइए आप तो वहाँ हर एक के स्पेशलिस्ट अलग अलग मौजूद हैं। तो बहरहाल अगर आपको स्पेशलिस्ट नहीं मिलते हैं तो फिर भी जो आपके यहाँ उलमा मुहैया हैं आप उनसे दरियाफ्त करने की कोशिश कीजिए कि आया इसका अकायद से कोई राबता है कि नहीं है, इसका अखलाक से या अहकाम से कोई राबता है कि नहीं। अगर जब इन तीनों की तारीफ़ें बता दी गई हैं तो आपके लिए क्लियर हो गया होगा, किसी चीज़ को समझने के लिए आसान हो गया होगा कि मसलन फ़लाँ चीज़ आया अकायद से रिलेटेड है कि नहीं, फ़लाँ चीज़ अखलाक से रिलेटेड है कि नहीं, फ़लाँ चीज़ अहकाम से रिलेटेड है कि नहीं। अगर अखलाक से रिलेटेड है तो उसके अतबार से उसको होना चाहिए, अहकाम से रिलेटेड है तो ज़ाहिर सी बात उसको हमारे मराजे के फतवे और मसाइल में, बिलखसूस तौज़ील मसाइल में होना चाहिए। नहीं है तो आप मराजे से फतवा पूछें, वो फतवा देंगे और उसके हिसाब से अमल करें। तो इस्लाम जो भी होगा इन तीन चीज़ों के अतबार से होगा। इसमें से एक शिख हो गई अखलाक, हमारी गुफ्तगू अखलाक पे होनी है। अखलाक दो तरह के हैं, यानी अखलाक में भी दो गिरोह हैं, दो तकसीम है उसकी, दो किस्में हैं। एक किस्म अखलाक में यह है कि इंसान की ज़िम्मेदारी क्या है, इंसान के वज़ाइफ़ क्या हैं, मादी एतबार से उसकी ज़िम्मेदारी क्या है, मानवी एतबार से उसकी ज़िम्मेदारी क्या है, इज्तमाई सोशल एतबार से उसकी ज़िम्मेदारी क्या है, इनफरादी पर्सनल एतबार से उसकी ज़िम्मेदारी क्या है, फैमिली के एतबार से उसकी ज़िम्मेदारी क्या है, ये जितनी चीज़ें हैं इसको हम कहते हैं अखलाक अमली, यानी प्रैक्टिकल लाइफ का अखलाक। ये हमारा मौजू है इस गुफ्तगू का कि इंसान की अपने से मुतालिक, दूसरों से मुतालिक, फैमिली से मुतालिक, समाज व माशरे से मुतालिक जो भी ज़िम्मेदारियाँ हैं इसको कहते हैं अखलाक अमली। इसके अलावा एक किस्म और है कि इन्हीं चीज़ों को हम किस नियत से अंजाम दें, किस मकसूद कसद से अंजाम दें, किस मकसद से करें और किस मकसद से ना करें, इसको हम कहते हैं अखलाक नज़री या फ़लसफ़े अखलाक। उसकी अभी यहाँ पर बहस नहीं है, उसकी गुफ्तगू नहीं है, फ़लसफ़े अखलाक या अखलाक नज़री की हमारी यहाँ पर गुफ्तगू नहीं है। हमारी गुफ्तगू अखलाक अमली की है, यानी हमें क्या करना है क्या नहीं। अखलाक अमली की गुफ्तगू एक समाज और माशरे को अच्छा होने के लिए, इंसान इनफरादी अदबा से भी अच्छा हो, कौमी अदबा से भी अच्छा हो, इसके लिए अखलाक अमली बहुत ज़रूरी है। और बुनियादी शिर में से अइम्मे अतहार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अपने ज़माने में अखलाक में सबसे आला दर्जे पे होते थे। खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के लिए खुदा फरमाता है इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आप अखलाक के बुलंदतरीन दर्जे पे फ़ाइज़ हैं। अखलाक हमारी मज़हबी और कौमी मीरास है, हमको अखलाक में अच्छा और बेहतरीन होना चाहिए।
रसूल के दीन की तबलीग का ज़्यादा हिस्सा अखलाक के ज़रिए से लोगों तक पहुँचा है। अच्छा अखलाक पेश किया, लोग मुतासिर हुए, तो फिर दीन पेश किया। यानी अखलाक दो कौमों के बीच का रास्ता है। दो नए लोग जो एक दूसरे को नहीं पहचानते हैं उनके बीच का रास्ता है, वो तरीका है कि जिसके ज़रिए से हम अपनी बात को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं। लिहाजा बउनवान मुसलमान, देखें हम मुसलमान हैं, हमारा नाम फलां है, फलां के भाई और फलां के रिश्तेदार, ये सारी चीज़ें हम आपस में जानते हैं। लेकिन जब कहीं बउनवान मज़हब बात होगी तो हम एक मुसलमान हैं और फिर सारे मुसलमानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। अगर इत्तेफाकन इस मुसलमान ने कोई गलती की तो ये गलती मुसलमान ऐसे होते हैं ये कहा जाएगा, और वो कोई नहीं देखता है कि आप नमाज कितनी पाबंदी से पढ़ते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि नमाज पढ़ना कोई बहुत बड़ी बात है, नहीं, अच्छी बात है और अहम चीज़ है। आपने कितने रोज़े रखे, इंसान की मुलाकात में जो सबसे पहला इम्प्रेशन पड़ता है, जो सबसे पहला असर होता है, वो इंसान के अखलाक का असर होता है। और हमारे माशरे में बहुत ज़्यादा इख्तलाफात इस बुनियाद पे होते हैं कि कहीं कहीं अखलाकी मुश्किल होती है, इख्तलाफात या फसाद अच्छे खासे इस बुनियाद पे होते हैं कि अखलाकी प्रॉब्लम्स होते हैं, अखलाकी मुश्किलात होती हैं। अखलाकी एतबार से हम क्लियर हो जाएं तो बहुत सारे मसाइल तो अपने आप हल हो जाएंगे, उनकी मुश्किल नहीं कि हल, बहुत से जो हैं मसाइल वो भी अपने आप दब जाएंगे, क्योंकि जो कानून बताए गए हैं अखलाक के, जो उसूल बताए गए हैं, अगर उस पर सब अमल करने लगें तो ये मामलात अपने आप हल होने लगेंगे। अखलाक की गुफ्तगू दो अनवान से होती है। कभी तो ये होता है कि जो भी अखलाक से रिलेटेड चीज़ें हैं एक एक को उठाया और उस पर गुफ्तगू किया, मसलन गीबत, तोहमत, इल्ज़ाम, फलां फलां फलां, इस तरह से। हम जो यहाँ पे अखलाक की गुफ्तगू करेंगे वो पार्ट्स के एतबार से, आदमी के जो बॉडी के पार्ट्स हैं उसके एतबार से गुफ्तगू करेंगे। मसलन ज़बान से रिलेटेड अखलाकी प्रॉब्लम्स या गुनाह क्या है, आँख से रिलेटेड क्या है, कान से रिलेटेड क्या, हाथों से रिलेटेड क्या, एक एक चीज़ को हम बचाते जाएं तो इंशाल्लाह हम महफूज होते जाएंगे। दरवाकई हम महफूज हो रहे हैं। अगर आपको याद हो तो हमने शायद पिछले साल या उससे पहले भी इस बात को आपकी खिदमत में खुतबे जुमा में अर्ज़ किया है कि माहवारे के रमज़ान के रोज़ों की तीन किस्में की गई हैं। पहली किस्म आम रोज़ा है। यह आम रोज़ा क्या है कि वो चीज़ें जिनसे रोज़ा बातिल होता है सुबह से लेकर शाम तक, उन चीज़ों से परहेज, ये रोज़े की पहली किस्म, खाना नहीं, पीना नहीं, फलां फलां, जो चीज़ें मना की गई उन सारी चीज़ों से परहेज कर लिया, ये रोज़ा हो गया। दूसरी किस्म रोज़े की, इंसान इन चीज़ों से कि जिनसे रोज़ा बातिल होता है परहेज करने के साथ साथ अपने हाथ को भी रोज़ा रखा है, अपनी आँखों को भी रोज़ा रखा है, अपने ज़बान को भी रोज़ा रखा है, अपने कान को भी रोज़ा रखा है, यानी ये सारे उसके आज़ा और जवारे, ये सारे पार्ट्स गुनाह ना करें, ये दूसरी किस्म है। फ़र्क क्या है पहली और दूसरी किस्म में? पहली किस्म का रोज़ा शाम को खुल जाता है, दूसरी किस्म का रोज़ा नहीं खुलता है, ये कंटिन्यू होता है और ये पूरे महीने प्रैक्टिस होती है। तीसरी किस्म है रोज़े की, इंसान के दिल और दिमाग का रोज़ा, अफकार का रोज़ा, ख्वाहिशात का रोज़ा, चाहत का रोज़ा, ये आखिरी किस्म है रोज़े की, ये रोज़े की आखिरी किस्म है। इसे कहते हैं कि ये औलिया का रोज़ा है, खुदा के मुकर्रब बंदों का रोज़ा है, मतलब ये नहीं कि हम लोग नहीं रख सकते हैं, नहीं, हम ही लोगों के लिए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने सैफ़ सज्जादिया में इस्तक़बाल माहवारे के रमज़ान से मुतालिक जो दुआ इरशाद फरमाई है उसमें इन तीनों की तरफ इशारा है। पढ़िएगा इंशाअल्लाह, अगरचे वो इस्तक़बाल के अय्याम अब तो नहीं रह गए, तो अलविदाई अय्याम नज़दीक है, लेकिन पढ़िएगा फिर भी मुफीद है। इस्तक़बाल माह रमज़ान की दुआ भी मौजूद है और अलविदा की भी मौजूद है, दोनों पढ़िएगा इंशाअल्लाह,
उससे हमको बहुत सारे दरस मिलेंगे। रोज़े की इन तीन किस्मों के एतबार से अगर देखा जाए तो माह मुबारक रमज़ान, जहाँ उसके बहुत सारे अगराज़ व मकासद हैं, एक अहम मकसद ये है कि इंसान को अखलाकी एतबार से मजबूत करे और अच्छा बनाए। ज़बान के गुनाह छूट जाएँ उसके, हाथ के गुनाह छूट जाए, आँखों के गुनाह छूट जाए। ये माह मुबारक रमज़ान से जब इंसान क्रास होता हुआ बाहर निकलेगा तो इन चीज़ों से पाको पाकीज़ा निकलेगा। शायद इसीलिए कुरान मजीद में कहा गया है लअल्लकुम तत्तकून, तुम पे रोज़ा वैसे ही वाजिब किया गया है जैसे तुमसे पहले की उम्मतों पे वाजिब किया गया था, लअल्लकुम तत्तकून, शायद तुम मुत्तकी हो जाओ। ये चीज़ें हमको तकवे तक पहुँचाएंगी। तकवा प्रैक्टिकल का नाम बात होती है, तकवे पे अमल का नाम, ये अमल हमको तकवे तक पहुँचाएंगे। आइए इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद हम अपनी गुफ्तगु शुरू कर रहे हैं। अलबत्ता एक जुमला और कह दें कि जहाँ आज़ा और जवारे के गुनाह हैं, आज़ा और जवारे के गुनाह में ज़बान का गुनाह, हाथों का गुनाह, पैरों का गुनाह, कान का गुनाह, आँख का गुनाह, सबसे पहले हम गुफ्तगु शुरू करते हैं ज़बान के गुनाह की। शायद सबसे ज़्यादा गुनाह जो है वो ज़बान से होते हैं, और अगर इंसान अपने ज़बान पे कंट्रोल कर ले जाए तो यकीनन उसकी इज्तिमाई सोशल ज़िंदगी भी अच्छी हो जाएगी और उसकी आखिरत यानी मजहबी ज़िंदगी, आखिरत अच्छी होने का मतलब ये नहीं कि यहाँ कुछ भी कर लो आखिरत अच्छी हो जाएगी, नहीं ऐसा नहीं, आखिरत अच्छी होने का मतलब ये कि दुनिया अच्छी है, दुनिया अच्छी होगी तो ऑटोमेटिक आखिरत अच्छी होगी, ऐसा नहीं है कि यहाँ कुछ भी कर लो वो अपने आप अच्छा हो जाएगा। इस्लाम ऐसा नहीं है, ठीक है वो शिफात है, वो एक अलग टॉपिक है कि बास चीज़ों के एतबार से है, वो अपनी जगह पे है। लिहाजा हम यहाँ पे ज़बान से मुतालिक गुफ्तगु शुरू कर रहे हैं। ज़बान इंसान के बॉडी में एक बहुत अहम पार्ट है, थोड़ा सा ये टॉपिक ड्राई है लेकिन मसला नहीं, अहम बहुत है, माशरे को शायद इसकी ज़रूरत है बहुत ज़्यादा है, जिससे दूसरे बहुत से टॉपिक्स हैं जिनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वैसे इसकी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ज़बान इंसान की बॉडी में एक बहुत अहम पार्ट है। एक चीज़ दूसरे तक पहुंचानी है तो उसके लिए ज़बान ही तो है, अभी तीसरे से हम लोग गुफ्तगू कर रहे हैं, ज़बान से ही तो हो रही है, ज़बान ना होती तो क्या होता, लेकिन तो एक बात को दूसरों तक पहुंचाना, एक फ़िक्र को दूसरों तक पहुंचाना, आपस में अंडरस्टैंडिंग पैदा करना, किसी चीज़ पर तफाहुम होना, जमा हो जाना, कोई मफहूम या फिक्र शेयर करना, इसलाह करना, जो भी हो, या फिर उसके ज़िन में क्लास और तदरीस और फलां फलां जितनी चीज़ें, ये सारे काम ज़बान से होते हैं। लिहाजा ज़बान बहुत छोटी सी है लेकिन इंसान की बॉडी में बहुत अहम पार्ट है। इस एतबार से भी अहम है कि काम ज़्यादा है इसका बहुत अहम है, और इस एतबार से भी अहम है कि इंसान की शख्सियत उसकी ज़बान से मालूम हो जाती है। मौलाए कायनात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अलमरउ मखबूउन तहता लिसानिह, इंसान अपनी ज़बान के नीचे छिपा हुआ है। जब तक इंसान आया है, बैठा है, नहीं बोल रहा है, उस वक्त तक आपको समझने मुश्किल होगी पढ़ा लिखा है, जाहिल है, कल्चर क्या है, कैसा है। इधर उसने बोलना शुरू किया और सामने वाला जितना माहिर है उतनी जल्दी वो समझ लेगा। बाज़ औक़ात बोलने वाला एक जुमला दो जुमला बोलता है और मालूम हो जाता है, हत्ता ये तो जो तहज़ीब और कल्चर और सारी चीज़ें इल्म झलकता है वो अपनी जगह पे है। लहजे के अतबार से ये भी मालूम होता है कि किस इलाके का, लहजे के अतबार से एरिया भी तय हो जाता है। इधर वो बोला उधर पूरी उसकी बायोग्राफी, पूरा उसका डाटा खुल के सामने आ गया। मौला यही कहते हैं कि इंसान अपनी ज़बान के नीचे छिपा हुआ है, लिहाजा जितने भी हमारे अंदर क्वालिटीज़ पैदा होंगे, जितने भी गट्स पैदा होंगे वो ज़बान से ज़ाहिर होंगे, जितनी भी ख़राबियाँ होंगी वो ज़बान से ज़ाहिर होंगी। लिहाजा अब हम ये कह सकते हैं कि ज़बान इंसान के अक़ल का तराजू, इंसान के अक़ल का तराजू, इसी से तौला जाता है कि इंसान के अंदर कितनी अक्ल है,
कितनी समझ है, कितनी फिक्र है। बाज़ औक़ात जब इंसान बोलता है और थोड़ा सा कल्चर या किसी एतबार से बात ऊंची नीची हो जाती है तो इसी से प्रॉब्लम हो जाती है। अब बाज़ औक़ात बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम अच्छी ज़बान के ज़रिए हल हो जाती है। ये कमाल ज़बान का है। ये ज़बान जब चलती है तो इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें काम करती हैं। दिमाग भी काम करता है, इल्म भी काम करता है, तजुर्बा भी काम करता है। ये सारे काम के नतीजे में ज़बान आउटपुट सिस्टम है इंसान की बॉडी का, बॉडी का आउटपुट सिस्टम। जैसे आप लैपटॉप है, कंप्यूटर है, तो उसमें मॉनिटर जो है उसका आउटपुट सिस्टम, उसके पीछे सीपीयू में ना जाने कितनी चीज़ें काम कर रही हैं। मदरबोर्ड भी काम कर रहा है, हार्ड भी काम कर रही है, रैम भी काम कर रहा है, सब कुछ काम कर रहा है। इन सारे काम के नतीजे में इस आउटपुट सिस्टम पे नतीजा आ रहा है। इसी तरीके से इंसान की बॉडी का एक आउटपुट सिस्टम, और भी आउटपुट सिस्टम होते हैं, सिर्फ मॉनिटर नहीं होता, खुद स्पीकर भी है, दूसरी चीज़ें भी, ऐसी हमारे यहाँ भी और भी आउटपुट सिस्टम है। लेकिन बहुत अहम आउटपुट सिस्टम जो है हमारा, वो हमारी ज़बान है। इसके पीछे सारी चीज़ें काम कर रही। कंप्यूटर में अगर कोई एक पार्ट में कोई डिफेक्ट आ जाए तो वो फौरन उसका असर स्क्रीन पर होता है, फौरन उसका असर स्क्रीन पर होता है। ऐसी अगर हमारे यहाँ फिक्र में डिफेक्ट आ जाए, इल्म में प्रॉब्लम हो जाए, मेमोरी में प्रॉब्लम हो जाए, किसी भी चीज़ में, फौरन ज़बान पर उसका असर होता है, ज़बान से मालूम हो जाता है कि इसकी इस चीज़ में प्रॉब्लम है। अब ये जो भी अखलाक के उनवान से इंसान अगर इसको संवार के रखेगा तो ज़बान खूबसूरत होगी, यानी हमारा मॉनिटर बहुत अच्छा होगा। अगर इसमें ख़राबी होगी तो हमारा मॉनिटर उस चीज़ को प्रेजेंट नहीं कर पाएगा, या जो प्रेजेंट करेगा उससे ख़राबी सामने हो जाएगी। जो प्रेजेंट करेगा वही दरवाक़े ख़राबी, वही हमारी प्रॉब्लम है। इसलिए शायद सबसे अहम चीज़ है कि जिस पे गुफ्तगू की जाए वो है ज़बान। सबसे पहले हम ज़बान पे गुफ्तगू करते हैं। आपको सुन के ताज्जुब होगा कि ज़बान से जो गुनाह होते हैं या हो सकते हैं उनकी तादाद 70 से ज़्यादा है। जो ज़बान टाँ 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 चलती है सेकंडों के हिसाब से, मशीन गन भी इतनी तेज़ नहीं चले शायद। ये एक चीज़ होती है इंसान का मलका, मलका समझते हैं। बस चीज़ें जब इंसान करने का आदि हो जाता है तो उसका मलका बन जाता है। मसलन यही कंप्यूटर, जब आप शुरू में जो सीखता है तो वो सोचता है अब क्या करना है, ये मारना है बटन, ये बहुत देख के है, आहिस्ता आहिस्ता मलका बन जाता है। जहन से कहीं और है, बात कर रहा है, अपना काम कर रहा है। ड्राइविंग है ऐसे, शुरू में आदमी बहुत सोचता है, आहिस्ता आहिस्ता मलका बन जाता है, यानी उसके एक पार्ट बन जाता है। फिर वो ऐसे ही इंसान के अच्छा अखलाक और बुरा अखलाक उसका मलका बन जाता है। जब अच्छा अखलाक है तो इंसान बुरे लोगों में जाके भी, चूंकि मलका उसका अच्छा अखलाक है, लिहाजा बुरी बात नहीं कर पाएगा वो। और किसी का मलका अगर बुरा अखलाक हो गया है तो अच्छे लोगों में आके भी अच्छी बात नहीं कर पाएगा। जब इंसान बोलता है तो ये बोलने के बीच में उसको बाज औकात एहसास भी नहीं होता है कि मसलन एक जुमले में उसने चार गुनाह कर दिए, एक लफ्ज में शायद बाज औकात चार गुनाह कर दिए। हर लफ्ज बोलने से पहले अगरचे यही है कि सोचो ज्यादा बोलो कम, इमाम अली के अख़वाल में से कि भी मफहूम है उसका ये कि सोचो ज्यादा बोलो कम। हम क्या करते हैं, बोलते ज्यादा हैं सोचते कम हैं। ये भी है पहले सोचो बाद में बोलो, और हम बाज औकात पहले बोलते हैं बाद में सोचते हैं, अरे क्या कह दिया। लेकिन ये अल्फाज निकल गए निकल गए, एक मतलब आपने किसी को कुछ कह दिया ख़त्म हो गया। वो कहते हैं तीर से कमान निकल गया, वो वापस आने का उसका कोई सिस्टम नहीं, गया हाथ से गया। और अगर निशाना सही है तो लग जाएगा निशाने पर, लाख आप हाथ मलते रहें अफसोस करते रहें, आप लाख चाहें कि वो ना मरे लेकिन मर जाएगा, क्योंकि तीर कमान से एक बार निकल गया, गोली बंदूक से निकल गई तो निकल गई, अब वो निशाने पर जाएगी, आप उसको चाह के भी रोक नहीं सकते। लिहाजा मुँह से एक लफ्ज़ निकल गया तो निकल गया, सामने वाला जो ज़ख्मी हुआ तो वो हुआ ही हुआ, लेकिन आपकी शख्सियत ज़ख्मी हो गई। ये बात जहाँ जहाँ तक पहुँचेगी, आपकी शख्सियत ज़ख्मी हो गई, अब इसका इलाज किया है।
डॉक्टर्स आपके बॉडी के जख्म का मरहम तो देंगे, शख्सियत के जख्म का मरहम डॉक्टर्स नहीं देंगे। इसके लिए क्या करें? ये इलाज अखलाक में, शख्सियत के जख्मी ना होने, या अगर बाय द वे खुदा ना खास्ता हो जाए, अगरचे फिर उसका इलाज थोड़ा मुश्किल है और लॉन्ग टर्म है, लेकिन बहरहाल बाज हैं कि जिसका इलाज भी, तो उसके इलाज का रास्ता इसमें है, अखलाक में। अखलाक बहुत अहम टॉपिक है, इसे पढ़ना चाहिए, इसके दुरुस होने चाहिए, क्लासेस होने चाहिए, और वाकई समाज की अहम ज़रूरियात है। अगर अखलाक राइज हो जाए तो बहुत सारे गुनाह अपने आप ख़त्म हो जाएंगे। तो आइए ज़बान के गुनाहों पे बात करते हैं। जैसे कि हमने अर्ज़ किया कि ताज्जुब होगा सुन के कि 70 से ज़्यादा गुनाह है ज़बान के, 70 से ज़्यादा ज़बान गुनाह करती है। और ये वही गुनाह है, जब मलका बन जाता है तो हम उसको गुनाह नहीं समझते, हम समझते हैं ये बोलना हमारा हक है, ये कहना हमारा हक है, हम उसको गुनाह महसूस नहीं करते, गुनाह नहीं समझते। अगर इंसान जानता होगा कि ये गुनाह है तो इंसान, अच्छा सिर्फ जानने काफ़ी नहीं है, जानता हो, वो बात जहन में हो और उसको अमली करना चाहता हो और ध्यान दे, तब उसमें सुधार पैदा होगा। लेकिन ध्यान नहीं दे, चाह रहा भी है, जहन में भी है, चाहता भी है, लेकिन बोलते टाइम ध्यान नहीं देता तो इसलाह नहीं होगी, जहन में नहीं है तो इसलाह नहीं होगी, करना नहीं चाहेगा तो इसलाह नहीं होगी। जब तक ये सारे मराहिल तय नहीं होंगे उस वक्त तक इंसान के अंदर इसलाह नहीं होगी। आइए पहले हम जबान के गुनाहों की फहरिस्त बताएं, फिर उसके बाद कुछ अहम गुनाह के बारे में जबान के गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि अगर इन 70 सारे के सारे गुनाह पे गुफ्तगू करने लगे तो शायद ये पूरा सिलसिला जबान पे ही ख़त्म हो जाएगा और ज़बानी पूरी नहीं हो पाएगी। तो सिर्फ फहरिस्त यहाँ पे हम बयान करते हैं, फिर इनमें से कुछ गुनाहों की वजाहत करेंगे। ये जितनी फहरिस्त है ये सिर्फ हम नाम बता रहे हैं, हर एक की तफसील है, हर एक के हालात हैं, हर एक की कंडीशन है। खूब, ज़बान से होने वाले गुनाह, गीबत, गीबत, नमामी, इधर की बात उधर लगाना, दरोग, झूठ बोलना, ज़बान के गुनाह में से। दो तरह की ज़बान, किसी से कुछ कहा, किसी से कुछ कहा, दो ज़बान कहते हैं, दो मुंह वाला आदमी है, दो ज़बान वाला आदमी है, ज़बान में इसके फर्क, दो ज़बानी। बोहतान, बोहतान समझते हैं, किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाना, कोई बुराई नहीं पाई जाती है, कहना कि इसमें ये बुराई पाई जा रही है, इसी को इफ्तरा भी कहते हैं। अगर आपको याद होगा तो इमाम ज़माना अज़ल ताला फ़रजहु शरीफ कि आखिरी तौकी, हमने भी दो चार मतलब कम से कम आपके सामने पेश की, तौकी यानी उनका आखिरी लेटर, उसमें आखिर आखिर में मौला ने एक जुमला कहा है कि जो हमारी अब यानी गैबत कुबरा के आगाज़ में, गैबत सुगरा के इंतहा में चौथे नायब को ये लेटर लिखा उनके इंतकाल से 6 दिन पहले, कहा तुम्हारी ज़िंदगी के 6 दिन बचे हैं, तुम अपने अब नायब को मुय्यन ना करो, अपने कामों को मुँह को मुनज़्ज़म कर लो, अब इसके बाद अगर कोई हमसे मुलाकात का दावा करे फहुआ कज़ाबुन व मुफ्तरी, वो बहुत बड़ा झूठा है और इफ्तरा बांधने वाला है। ये लफ्ज़ वहाँ पे इस्तेमाल हुआ, लफ्ज़ पहचाने तो अहमियत मालूम होगी, बोहतान और इफ्तरा। फिर उसके बाद झूठी नस्बत देना गुनाह की, फिर उसके बाद मोमिनीन के राज को खोलना, हमको किसी का राज मालूम हो गया, किसी की कमी तो जाके लोगों में बता दिया, मोमिनीन के राज का खोलना, ये गुनाह ज़बान का। किसी को गाली देना, गाली देना गुनाह है, ताज्जुब है, बाज़ लोग इसको राइज करना चाहते हैं। बिलावजह किसी पे लान और नफरीन करना, लानतान किसी पे मुस्तहक नहीं हो लानत का और आप उस पर लानत भेज रहे हैं, खूब ये गुनाह है। अच्छा लानत, लानत ही नहीं, लानत, बद्दुआ, बहुत लोग डरते हैं अरे कोई बद्दुआ दे देगा, दिया करे बद्दुआ, अगर आप सही काम कर रहे हैं तो बद्दुआ आपको नहीं लगने वाली, क्योंकि खुदा को भी मालूम है कि किसी के मुंह से निकली हुई लानत और बद्दुआ कहाँ पहुँचानी है और कहाँ नहीं पहुँचानी। ऐसा थोड़ी कि आप जो कहते जाएँ खुदा करता जाएगा, आपके ऑर्डर पर तो नहीं अमल करेगा खुदा, खुदा को खुद मालूम क्या करना है। फिर उसके बाद ताना, किसी को ताना देना, ताना तो राय है ना,
किसी का मजाक उड़ाना जबान के गुनाहों में से, किसी की बेजा तारीफ़ करना या हद से ज़्यादा तारीफ़ करना जबान के गुनाहों में से, गुस्से का जबान से इजहार करना ये जबान के गुनाहों में से, गुस्से का इजहार, बहुत ज़्यादा मजाक करना लिमिट से ज़्यादा, मजाक अच्छी चीज़ है इस्लाम ने कहा है और रवायत इसके लिए कि मोमिन के दिल में खुशी का दाखिल करना सवाब इबादत है, बहुत अच्छी काफ़ी रवायतें, लेकिन लिमिट से ज़्यादा, क्योंकि मजाक जब लिमिट से ज़्यादा होता है तो फिर उससे इख्तलाफ पैदा होता है, झगड़ा होता है, लिहाजा लिमिट से ज़्यादा मजाक करना, या बहुत सी चीज़ें हैं जब मजाक ज़्यादा होता है तो उसके बहुत सारे रिएक्शन हैं, इस्तेहज़ा होता है, किसी का मजाक उड़ाया जाता है, किसी का दिल टूटता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, अभी वो मौजू हमारा नहीं है। गिना, गाना गाना, गिना यानी गाना गाना, गाने से मतलब यही नहीं है कि जो हमारे यहाँ गाना राइज है वही, नहीं, हर वो गाना कि जो मसलन जायज़ ना हो, जुमले अच्छे ना हो, गैर अखलाकी हो, या जुमले अच्छे हैं लेकिन धुन गलत है, जैसे कि हमारे मराजे के मसाइल में से है कि कसीदे और नौहों का गाने की धुन पे पढ़ना शरअन हराम, ये ज़बान का गुनाह, ज़बान से होने वाला गुनाह। फिर उसके बाद जिदाल, लड़ना, ज़बान से लड़ना। फिर उसके बाद मुश्किल उमूर के बारे में आवाम से, लोगों से सवाल करना, सवाल तो सही है लेकिन खवास से करें जो उसके मुस्तहिक हैं, लोगों से मुश्किल चीज़ों के बारे में सवाल करना, ये आमतौर से बाज़ औक़ात अपने को बड़ा दिखाने के लिए किया जाता है, ये ज़बान का गुनाह। बग़ैर इल्म के बोलना, जिस चीज़ का हमारे पास इल्म नहीं है उस चीज़ के बारे में बोलना, मसलन अगर हम इस टॉपिक के बारे में नहीं जानते हैं, एक घंटा हम बैठ के बोलें तो हमें ऐसा लगता है कि हमने कार्य खैर अंजाम दिया है ना, लोगों को बताया, जबकि खुदा क्या है, ये एक घंटे गुनाह, देखिए कितना बड़ा फ़र्क होता है। हम ये समझेंगे कि एक घंटे हमने मजलिस पढ़ी तो एक घंटे नेक काम किया, खुदा कहेगा तुमने एक घंटे गुनाह किया, क्योंकि जिस चीज़ को तुम नहीं जानते तो तुम उसके लिए बोल रहे हो। ये इन सारी चीज़ों के पीछे रवायात या आयात हैं, हम लेकिन अभी सिर्फ चूँकि फेहरिस्त बयान कर रहे हैं लिहाजा तफसील में नहीं जाएंगे। बग़ैर फ़ायदे की बात करना, वो बातें करना यानी बेकार बातें जिसका कोई फ़ायदा नहीं, बताएं लगव बातें इनको कहते हैं, ये भी एक ज़बान का गुनाह। खुदा का इनकार करना, खुदा के अलावा किसी और की परस्तिश करना, खुदा पे झूठ बांधना, अलबत्त खुदा पे झूठी नस्बत देना, झूठ बांधना, इससे तो खुद रोज़ा भी बातिल होता है, मसाइल में आपने सुना होगा। आयात परवरदिगार को झुठलाना, सब ज़बान के गुनाह। नेमतों का, नेमत परवरदिगार, खुदा की नेमतों का इनकार करना, खुदा वंदे मुताल से शिकवा करना, हम लोग कहते नहीं क्या पालने वाले, इतना गुनहगार है उसको इतना दे दिया, हम तेरी नमाज कुछ नहीं दिया हमको, होता है शिकवा, खुदा ना खास्ता घर में कोई मर गया, कोई हादसा हो गया तो लोग खुदा से शिकवा करते हैं, और ना ही कि शिकवा, अभी आगे भी एक चीज़ आने वाली है, लोग खुदा के गैर अदालती पे इल्ज़ाम लगाते हैं, पालने वाले तुमने इंसाफ नहीं किया, अभी आगे आएगा गुन ज़बान के, बाज़ औक़ात लोग कहते हैं नाउज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, पालने वाले तूने छीन लिया, तूने हमारे साथ इंसाफ, ये गुनाह। तो खुदा से शिकवा करना, खुदा बंदे मुताल से नाउमीदी का इजहार करना, लोग कहते हैं बाज़ औक़ात क्या करें, 10 साल से ये दुआ मांग रहे हैं, अब तो खुदा से भी कोई उम्मीद नहीं रह गई, हो सकता है आप 10 साल से मांग रहे हैं, लेकिन दुआ के जो कबूलियत के ये बातें हो चुकी हैं दुआ पे, यहाँ पे इलल असबाब या जो भी उसके शरायत हैं वो अपनी जगह पे हैं, खुदा अगर वो चीज़ आपको नहीं दे रहा है तो यकीन कुछ दे रहा है, वो उसमें तफसील में जाने का मौका नहीं। खुदा बंदे मुताल से मायूसी, खुदा को बुरा कहना, खुदा की तरफ बेटे की नस्बत देना कि खुदा का बेटा है, नस्ल कुरानी के खिलाफ, लम यलिद वलम यूलद इसके खिलाफ है, खुदा की तरफ बेटे की नस्बत देना, हाँ ये जिसकी हमने मिसाल दी थी, खुदा की तरफ बेअदालती की नस्बत देना, खुदा आदिल नाउज़ु बिल्लाह, ये कहना कि खुदा आदिल नहीं है, जिसने मिसाल दी ना, सुना है कहीं पे
کسی کا انتقال ہو گیا تھا تو اندر سے چیخ چیخ کے رونے کی آواز آ رہی تھی, اے خدا تو نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا, اے خدا تو نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا. تو ایسے ہر گھر میں جہاں بھی موت ہو وہی ناانصافی ہے, ہر موت خدا کی نعوذ باللہ ناانصافی ہو جائے گی. پھر اس کے بعد خدائی کا دعویٰ کرنا, خود یہ اپنے یہاں ظاہر سی بات ممکن بھی نہیں ہے, خدائی کا دعویٰ کرنا, خدا سے بیجا درخواست کرنا. بیجا درخواست سمجھتے ہیں, ہمارے اندر کسی چیز کی صلاحیت نہیں پائی جاتی ہے اور ہم خدا سے درخواست کریں کہ ہم کو وہ عہدہ مل جائے یا وہ چیز مل جائے, یہ بیجا درخواست ہے. درخواست کرنے سے پہلے بھی ہم اپنے کو پہچانیں اور سوچیں. ظالموں کے لیے دعائے خیر کرنا, ظالموں کے لیے دعائے خیر کرنا. اگر آپ کو یاد ہو تو صفوان جمال کا واقعہ ہوا تھا, ذکر ہوا جب امام نے کہا کہ تم نے جمال یعنی اونٹ بیان کیا, ہم نے یہاں پہ اسے اشارہ کر کے کہ تم نے اونٹ حاکم کو کرائے پہ دیے ہیں تو یہ تو امید ہوگی جب تمہارے اونٹ واپس ہو جب تک پیسہ ملے تب تک وہ سالم رہے, یہ گناہ ہے, یہ گناہ ہے. تو وہاں تو ارادہ ہی تھا, یہاں تو دعا کرنا ہے. لہذا ظالموں کے لیے دعائے خیر کرنا, کسی کو برا بھلا یا غلط کہنا, خدا کے کام میں چوں چرا کرنا, ایسا کیوں کیا خدا نے, یہ کرتا زیادہ اچھا تھا, یہ کیوں ایسا ہوا, یہ ایسے ہوتا زیادہ اچھا تھا, یہ چوں چرا کہتے نہیں, کیوں ہوا کیسے ہوا, یہ خدا کے کام میں چوں چرا کرنا. بعض اوقات ہم لوگ علم کم ہوتا ہے جذبات زیادہ ہوتے ہیں اور پھر اس کے بعد دین پہ نظر دینے لگتے ہیں رائے اپنی, تو گناہ ہوتا ہے. پھر یہ کہنا کہ خدا بند متعال سرکار سید و شہدا کے قتل سے راضی تھا, خدا کیوں راضی ہوگا کہ اس طریقے سے سرکار سید و شہدا کو قتل کیا جائے, یہ کہنا کہ یعنی ان مظالم پہ خدا کی رضایت کو ظاہر کرنا. پھر اس کے بعد خدا بند متعال کے دشمنوں سے دوستی کا اظہار کرنا, خدا کے دشمنوں سے دوستی کا اظہار کرنا. کون ہے خدا کا دشمن؟ ہمارے دشمنی کے معیار کیا ہے؟ مکان لے لیا, پیسہ لیا تھا نہیں دیا, جھگڑا کیا, یہ دشمن نہیں. خدا کے یہاں تو ایسے معاملات ہی نہیں کہ اس اعتبار سے کوئی دشمن ہو. خدا کے دشمن کا معیار کیا ہے؟ کہ ہر وہ انسان کی جو خدا کے مقابلے میں جیسے فرعون اور نمرود آ جائیں, طاغوت بن جائے, یا احکام خدا ضروریات دین کے مقابلے میں آ جائے, یہ دشمنان خدا ہے. ابلیس دشمن خدا ہے, کیوں؟ اس لیے کہ خدا کی ہدایت کے مقابلے میں, یا آج کے زمانے میں امریکہ دشمن خدا ہے, اسرائیل دشمن خدا ہے, سعودیہ دشمن خدا ہے, بولو یہ کہ خانہ خدا میں, یہ اور بدتر. تو دشمنان خدا سے دوستی کا اظہار کرنا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا انکار کرنا, پیغمبر کو نعوذ باللہ مجنون کہنا, ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کے اسرار راز جو ہیں ان کو باہر لانا, ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں میں عیب نکالنا, خب یہ کچھ چیزیں ہیں یقیناً اپنے یہاں نہیں ہوں گی, امام زمانہ اجل تعالیٰ فرجہ الشریف کے لیے ظہور کا وقت معین کرنا کہ نہیں فلاں تاریخ یا فلاں دن یا فلاں ٹائم امام کا ظہور ہوگا, طے کر دینا کہ لوگ سمجھ جائیں کہ اس ٹائم, نہیں البتہ علم بھی نہیں کسی کے پاس. امامت کا دعویٰ کرنا, یہ ایک بہت اہم چیز ہے, حلال خدا کو حرام اور حرام خدا کو حلال سمجھنا, جان بوجھ کے تو نہیں لیکن انجانے میں یہ غلطی ہمارے بہت ہوتی ہے, حلال خدا کو حرام اور حرام خدا کو حلال سمجھنا. احکام کو قیاس سے طے کرنا, یہ بھی ہمارے یہاں بہت رائج ہے, یہ ایسے ہے تو یہ ایسے کیوں, قیاس اسے کہتے, قیاس باطل ہے اصلاً اسلام میں. احکام کو قیاس سے طے کرنا, غلط گواہی دینا, ناحق گواہی دینا, کہیں کچھ معاملہ حل ہو رہا تھا اور دوسری طرف آپ کا جاننے والا تھا اور آپ نے نہیں دیکھا اس نے ایسا کیا کہ نہیں کیا, لیکن چونکہ دوست تھا اس نے کہا گواہی دے تو جا کے گواہی دے دی, یہ ناحق گواہی ہے.
یہ ناحق گواہی ہے، غلط گواہی۔ لہذا غلط گواہی دینا، قرآن مجید کی تفسیر بالرائے کرنا، تفسیر بالرائے سمجھتے ہیں، اپنے مرضی اپنے فکر، یہ بہت ہوتا ہے آج کل، لوگ اپنی باتوں کو ثابت کرنے کے لیے تفسیر بالرائے کر لیتے ہیں، آیات کو یوز کرتے ہیں، یہ بہت ہو رہا ہے آج کل، اور ائمہ نے یا رسول نے اس کی طرف متوجہ بھی کیا ہے کہ ایسے حالات سے بچو۔ مومن کو ذلیل کرنا، مومن کو، کسی بھی مرد مومن کو ذلیل کرنا، چاہے اس کے منہ کے سامنے ہو، چاہے اس کے پیٹھ پیچھے ہو، چاہے اس نے وہ کام کیا ہو، چاہے نہ کیا ہو، چاہے آپ کا دوست ہو، چاہے آپ کا دشمن ہو، ذلیل کرنا، سوائے اس کے کہ اگر کسی بات کوئی شرائط ہیں کہ اس اعتبار سے لڑکی کا رشتہ ہو رہا ہے تو مثلا غیبت جائز ہے، وہ کچھ مواد دیں، ورنہ نارمل حالات میں یہ زبان کے گناہوں میں سے، مومن کو ذلیل کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ فاسق انسان کو اپنا عزیز دوست ظاہر کرنا، یہ زبان کے گناہوں میں سے۔ مومن کو ڈرانا، مومن کو ڈرانا، یہ ساری چیزیں ہیں کہ جو انجانے میں، جان کے تو کوئی نہیں کرے گا ہمارے خیال سے، لیکن انجانے میں ہمارے یہاں بہت ہوتی ہیں، مومن کو ڈرانا۔ فقر و تنگ دستی کا اظہار کرنا، بہت سے لوگ ہوتے ہیں روتے ہیں، کیا ہے، کچھ ہے ہی نہیں، بڑی مشکل چل رہی ہے، بڑی پرابلم چل رہی ہے، ہوتا ہے نا، کہتے ہیں فقر کا اظہار کرنا، نہیں ہے ہمارے پاس، کسی نے کچھ نہیں ہے ہمارے پاس، کہاں اتنا پیسے ہی نہیں کہ ہمیں سب خریدیں، یہ فقر کا اظہار ہے، تنگ دستی کا اظہار، یہ گناہ جائز نہیں ہے، گناہ زبان کے گناہوں میں سے۔ اپنے آواز کو دوسروں سے کہنا ضرورت نہ ہو تو، کیونکہ ساری چیزیں اس کی تفصیل آ گئی، ہم خالی فہرست بیان کر رہے ہیں، ہر چیز کے شرائط ہیں، کیونکہ بہت سی چیزیں خود اصل غیبت ضرورت کی بنیاد پہ جائز ہو جاتی ہے، تو یہ دوسری چیز ہے۔ اپنے راز کو دوسروں سے کہنا، ماں اور باپ سے اف بھی کہنا، اف ہی نہیں خالی، قرآن کی آیت ہے نا تو بہت مشہور آیت ہے، لا تقل لہما افن، ان سے اف بھی نہیں کہہ سکتے۔ عیب جوئی کرنا، عیب جوئی سمجھتے ہیں، عیب ڈھونڈنا، دوسروں کے عیب ڈھونڈنا، عیب تلاش کرنا، اسی ہٹ کے دوسری چیز ہے زبان کے، اس میں ہی بعض اوقات آتی ہے، دوسرے میں تجسس معلوم کرنا، اچھا وہ ایسا تھا، خوب آپ ایک جملے میں کہیں، آپ کے زبان میں کھجانا، بامبے میں استعمال ہوتا ہے نا یہ، جو آپ کی لمٹ نہیں ہے اس کے باہر جا کے کھجانا، یعنی کسی چیز کو معلوم کرنے کی کوشش کرنا، ایسا اچھا وہ کیوں، پھر ایسا کیوں ہوا، نہیں بتانا چاہتا ہے وہ، کسی کی عیب جوئی کیوں کر رہے ہیں آپ، کسی کا عیب ہے اس کو چھپا رہنے دیجیے، نہ معلوم کیجیے، بتانے والے کو بھی گناہ، سننے والے کو بھی گناہ۔ مومن کی عیب جوئی کرنا، نعوذ باللہ کسی کو زنا کی نسبت دینا، کام کے خلاف یا غلط کام کے لیے لوگوں کی تشویق کرنا، تشویق سمجھتے ہیں، شوق دلانا، کیا کہیں گے اس کو، اچھا سا لفظ انگلش میں، انکریج کرنا، موٹیویٹ کرنا، غلط کام کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ یا انکریج کرنا، اچھا کام نہیں غلط کام ہے، آج دیکھیں اس کا غلط بھی بعض اوقات واحیات یا لمٹ سے زیادہ، آج اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بہت سی غلطیاں ہمارے یہاں اچھی بن گئی ہیں، کیونکہ ان کو موٹیویٹ کیا گیا ہے، انکریج کیا گیا ہے۔ کیسے بتائیں، مثلا ایک زمانہ تھا جب یہ ڈانس عیب تھا، اور آج ہمارے اسکولوں کا پارٹ بن گیا ہے، کیوں، اس لیے کہ اس کے کسٹمر بڑھ گئے، جب ان کو تشویق دلائی گئی تو پھر یہ عیب بڑھتا گیا، اور یہ عیب حسن میں تبدیل ہو گیا، یہ عیب حسن میں تبدیل، بعض واحیات کام بڑے ہو گئے، اور کہاں ڈانس عیب تھا، آج اتنا وہ ہو گیا کہ اچھے ڈانسر اگر ہوں تو مت پوچھئے، پھر بڑا واویلا ہوتا ہے۔ لہذا غلط کام کی، یہ ہوتا کہاں سے، یہ تشویق دلانے سے ہوتا ہے، اگر انسان غلط کام کی تشویق نہ دلائے، انکریج نہ کرے، اس کو موٹیویٹ نہ کرے، تو یہ بیماری بڑھے گی نہیں سماج میں، خود بخود دب کے ختم ہو جائے گی۔ مومنین کو برے القاب سے یاد کرنا، یہ بہت رائج ہے، بعض اوقات لوگوں کے غلط نام رکھے جاتے ہیں، برے نام رکھے جاتے ہیں، اور پھر اس کا ان سے ان کو یاد کیا جاتا ہے،
या खुदा नखास्ता किसी में कोई ऐब पाया जाता है तो उस ऐब से किसी का नाम रखा जाता है और फिर उससे उसको ने कहा था ना वो बात जुमला जहन में रहे कि कभी कभी हम लोग कभी कभी क्या जब मलका बन जाता है तो हम सोचते नहीं, हो सकता है एक जुमले में 3-4 गुना हो जाए, हो सकता है कि एक जुमले में 3-4 गुना हो जाए, हमको एहसास भी नहीं होता और फख्र ये होता है हमने गुनाह कहाँ किया, हम तो खाली अल्लाह की नमाज़ पढ़ रहे हैं, इबादत कर रहे हैं, रोज़ा रख रहे हैं, सारा तो पॉजिटिव आ रहा है, निगेटिव तो कुछ है ही नहीं हमारे अकाउंट में। जब हमें अमाल आएगा और लंबा सा वो निकलेगा प्रिंट आउट आज की इस्तेलाह में कहा जाए तब समझ में आएगा अरे ये अच्छा ये भी गुनाह था, ओह हमें तो मालूम ही नहीं था। तो ये आज मालूम कर लीजिए, बुरे अलकाब से याद करना, दूसरों के माल में बाज़ औक़ात लोग ज़बानी एतबार से कुछ गुनाह करके कुछ निकाल लेते हैं गलत तरीक़े से। एक तो होता है सही तरीक़े से, जैसे हम अपना मेहनताना कमीशन ये सब कहते हैं, बाज़ औक़ात होता है गलत तरीक़े से बेवकूफ़ बना के लच्छेदार बातें करके निकाल देना, ये ज़बान से रिलेटेड भी है। झूठा वादा देना किसी को, किसी से झूठा वादा करना, ये भी नामहरम किसी खातून की अच्छे सिफात नामहरम से बयान करना, ये हमारे राज है कि नहीं राज है? किसी खातून के अच्छे सिफात, बुरे नहीं, वो झूठ बोलती हैं, वो गीबत करती हैं, वो लड़ती हैं, जबान चलाती हैं, सास साथ ऐसा है, नहीं ये बुराइयाँ नहीं, बुराइयाँ नहीं, अच्छे सिफात सोचें, यानी चीज़ों के पीछे क्या फ़लसफ़ा है। किसी खातून के अच्छे सिफात नामहरम से बयान करना, ये ज़बान का गुनाह है। नामहरम औरत से मजाक करना, नामहरम औरत से मजाक करना, ये हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा राइज है, ये ज़बान के गुनाहों में से है। क्योंकि ये वो चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से, इसीलिए है कि औरत, तीन चीज़ें ऐसी हैं कि जो मर्द के लिए ऐब हैं, औरत के लिए हुस्न है, उसमें से एक तकब्बुर है, तकब्बुर है, औरत उसको हमेशा नामहरम से तकब्बुर के साथ पेश आना चाहिए, खुश अखलाकी से नहीं पेश आना चाहिए, क्योंकि इसमें उसके दिल के फिसलने के या सामने वाले के दिल के फिसलने के चांसेस पाए जाते हैं और बहुत सारे गुनाह यहीं से होते हैं, शुरुआत यहीं से है गुनाह की, शुरुआत यहीं से, लिहाजा उसके एतबार से और दूसरे भी बहरहाल वह हैं ये गुनाह में है, लिहाजा नामहरम के साथ मजाक करना। किसी के लिए बुरी बात कहना कि अलबत्ता खुद फाल का एक अलग हुआ है जिसे हम अपनी आम राइज ज़बान में कहते हैं फाल बद, तुमने ऐसा किया है तो ये होगा, गलत वो कहना, किसी के लिए फाल बद इस तरीके से। फिर उसके बाद ज़ालिमों के जुल्म का उज़्र पेश करना, ज़ालिमों के जुल्म का उज़्र पेश करना, उज़्र समझते हैं यानी कोई गलती उसने की, कोई ख़राबी की उसने, नहीं उसने इसलिए की होगी, ऐसा होगा, जैसे आजकल होता है बाज़ औक़ात लोग अमेरिका का उज़्र पेश करते हैं, इसराइल का उज़्र पेश करते हैं, ये गुनाह, ज़ालिमों के जुल्म का उज़्र पेश करना। बिरादरे मुस्लिम से बातचीत को ख़त्म कर देना, कहते नहीं बात बंद हो गई, बातचीत ख़त्म हो गई, मुसलमान भाई से बातचीत को बंद कर देना, पेशीन गोई करना, है अपने यहाँ ऐसे है, आप जाइए तो आपको बताएंगे कि ये मुश्किल है आपकी, उसका हल ये है, पेशीन गोई करना, कभी हाथ देख के पेशीन गोई होती है, कभी चेहरा देख के पेशीन गोई होती है, कभी कुंडली देख के पेशीन गोई होती है, मुख्तलिफ एतबार से पेशीन गोई होती है, किसी के बारे में पेशीन गोई करना, तुम्हारा फ्यूचर ये है, मुश्किल ये है, पेशीन। किसी से बहुत ज़्यादा खुशामद करना, मिन्नत करना, अलबत्ता खुद मिन्नत करना अच्छा नहीं माना जाता है सिवाय इसके कि बहुत वैलिड बहुत अहम रीज़न है उसके पीछे, वरना ये अच्छा नहीं माना जाता है। खुशामद करना, अजीब एक बात वाकई, रोज़ी हासिल करने के लिए कुरान मजीद का पढ़ना, इसलिए कुरान मजीद पढ़े कि इसके ज़रिए से पैसा कमाए, रोज़ी कमाए।
बादशाहों के अम्र को अम्र खुदा समझना, बादशाहों की बातों को खुदा की बात समझना, खुदा का हुक्म समझना, खुदा की कैफियत में बात करना। इसको तो बाज़ औक़ात लोग समझते भी नहीं है, यानी उस लहजे में, उस अंदाज में, जैसे बस हम ही मालिक हैं, हम ही मुख्तार हैं, सब कुछ हम ही हैं, हमारे आगे तो कुछ नहीं, इस अंदाज से बात करना। खूब ये 70 वो हैं कि जो यहाँ पे फहरिस्त मौजूद है, इसके अलावा भी बाज़ गुनाह हैं। अच्छा खासा वक्त इसी में गुजर गया है, हमने सोचा था कि आज एक आध दो गुनाह की तफसील भी हम पेश करेंगे। हमारे ख्याल से आज की गुफ्तगू यहाँ पे ख़त्म की जाए, लेकिन यह है कि हद अकल एक आध पेश कर दें, वरना खाली फहरिस्त रहेगी तो बात कंप्लीट नहीं होने पाएगी। आइए सबसे पहले हम पेश करते हैं तमस्खुर। तमस्खुर समझते हैं, मजाक उड़ाना, ये हमारे यहाँ बहुत होता है। और ये मजाक, देखें मजाक करना एक होता है, एक होता है मजाक उड़ाना, दोनों में बहुत फ़र्क है। मजाक किया जाता है, मजाक के लिए ही रवायत में इदखालुस्सुरूर फ़ी क़ल्बिल मोमिन इबादा, मोमिन के दिल में खुशी दाखिल करना इबादत। तो हम अगर किसी से मजाक कर रहे हैं तो हमारी बात कहने से वो खुश होगा, लेकिन जब उसका मजाक उड़ाएंगे तो वो गमगीन होगा, वो गमगीन होगा। मजाक उड़ाना, आइए सूरह हुजरात। सूरह हुजरात को यूं भी आप पढ़िए, पढ़ने का मतलब वो नहीं जैसे आजकल कुरान पढ़ रहे हैं, मीटर वाला नहीं कि इतनी आयतें पढ़ी इतना सवाब, वाकई माने में पढ़िए। हाँ वाकई माने में पढ़िए, दुनिया की वाहिद किताब कुरान है जिसको हम बग़ैर समझे कहते हैं कि पढ़ लिया है। वाहिद किताब है दुनिया की, कोई किताब ऐसी नहीं है। जिस किताब के लिए भी आप कहिएगा कि हमने पढ़ लिया है, हर आदमी समझेगा कि कुछ ना कुछ इसने उसमें से समझ लिया। कुरान को कहिएगा पढ़ लिया, लोग समझेंगे हाँ कुछ नहीं समझा, ऐसे ही ऐसी फॉर्मेलिटी। वाहिद किताब दुनिया की है कि जिसको बग़ैर समझे पढ़ा जाता है, ये खुद जुल्म है कुरान पे। सूरह हुजरात को ट्रांसलेशन के साथ पढ़ें, उसमें बहुत ही अखलाकी बातें हैं या जो इंसान के प्रैक्टिकल लाइफ की बातें हैं, एकदम सामने वाली, ये करो ये करो ये ना करो, तफसीर भी उसकी वजाहत। लेकिन अगर सिर्फ तर्जमा पढ़ रहे हैं तो आपको बहुत सारे पॉइंट्स, बहुत सारी बातें बहुत खुल के, बहुत ओपन एकदम आपको मिल जाएंगी। सूरह हुजरात आयत नंबर 11, इसी सूरह हुजरात में आयत नंबर 11 में तीन जबान के गुनाह बयान किए गए, तीन जबान के गुनाह बयान किए गए, तमस्खुर मजाक उड़ाना, ताना और बुरे अलकाब। आइए हम एक एक बात करते हैं। सबसे पहला तमस्खुर मजाक उड़ाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा यकूनू खैरा, ए साहिबान ईमान तुम में से कोई कौम दूसरे कौम का मजाक ना उड़ाए, असा यकूनू खैरा शायद तुमसे बेहतर हो वो। मजाक क्यों उड़ाया जाता है? कभी देखा है आपने, हमेशा आदमी मजाक तब उड़ाता है कि जब किसी फील्ड में अपने को दूसरे से बड़ा समझता है, तब मजाक उड़ाता है। यानी ये कौन से जरासीम है? तकब्बुर के जरासीम। मजाक तकब्बुर की बुनियाद पर उड़ाया जाता है, घमंड की बुनियाद पर उड़ाया जाता है। हम अपने आप को उनसे बेहतर समझ रहे हैं, अरे फुला क्या तकरीर करते हैं, यानी इसका मतलब क्या है, हम खुदा ना खास्ता नाऊज़ बिल्लाह समझते हैं, हम अच्छा बोलते हैं, वाह तभी तो मजाक उड़ाएंगे दूसरे का। वरना अगर किसी के लिए हम ये सोचते हैं कि वो हमसे अच्छा बोलता है, हम क्यों मजाक उड़ाएंगे उसका, नहीं उड़ाएंगे ना। तो मजाक कब इंसान उड़ाता है? जब किसी को अपने से पस्त समझे, यानी अपने अंदर उसके अंदर घमंड आ गया। खुदा इसी को काट रहा है यहीं पे, ऐसा यकूनू खैरा शायद वो तुमसे बेहतर हो, तुम समझ रहे हो कि हम उससे बेहतर हैं, तुम्हें क्या मालूम हकीकत, हो सकता है कि वो तुमसे बेहतर हो। ये हमारे बहुत होता है ना, मजाक उड़ाया जाता है बहुत सारी चीज़ों में, सिंपल सिंपल चीज़ों मजाक, बाज़ औक़ात बहुत छोटी छोटी चीज़ों मजाक उड़ाया जाता है, वो चीज़ें कि जो हमारा कल्चरल फ़र्क है उसमें मजाक उड़ाया जाता है। मसलन एक आदमी को शर्ट की ये डिज़ाइन पसंद है, एक को ये डिज़ाइन पसंद है, डिज़ाइन की बात कर रहे हैं, तो अब ये डिज़ाइन वाला इस डिज़ाइन वाले का मजाक उड़ाता है, अरे वो कोई पहनने की चीज़ है। हाँ बात चीज़ें होती हैं कि जो गलत है वो नहीं होना चाहिए, लेकिन जो नॉर्मल है जिसमें कोई शरीक अबाहत नहीं है उसकी हम बात करें, पहनने की चीज़ है, वो कोई करने की चीज़ है, वो कोई खाने की चीज़ है, इन छोटी छोटी चीज़ों में मजाक उड़ाया जाता है।
इसे कहते हैं गुनाह बेलज्जत, एक इस्तलाह है गुनाह बेलज्जत, यानी गुनाह भी किया और कोई मज़ा भी नहीं आया। हद दखल मज़ा तो कम से कम थोड़ा सा है, यह है गुनाह बेलज्जत। तो इस छोटी छोटी चीज़, अच्छा गुनाह के बारे में यकीनन आपको मालूम है, सिर्फ याद दिला दें कि कुछ गुनाह है जो हुकूकुल इबाद हैं और कुछ हैं जो हुकूकुल नास हैं, कुछ हुकूकुल्लाह हैं और कुछ हुकूकुल नास हैं। तो हुकूकुल नास को ही हुकूकुल इबाद कहते हैं, और हमने एक ही के दोनों नाम बता दिए थे, नहीं हुकूकुल्लाह व हुकूकुल नास। हुकूकुल्लाह तौबातिल्लाह अस्तगफार करेंगे शायद खुदा माफ़ कर दे, गारंटी नहीं है, ये सोच के मत चलिए गुनाह करते जाओ खुदा माफ़ करता जाएगा, नहीं हम इस तरह करेंगे शायद माफ़ कर दे खुदा, हो सकता है। लेकिन हुकूकुल नास जिससे मुताल्लिक गुनाह हुआ है, जब तक वो नहीं माफ़ करेगा खुदा नहीं माफ़ करने वाला है। यानी अगर हमने किसी का मजाक उड़ा दिया है और उसके दिल में चोट लग गई है, तो जब तक वो नहीं माफ़ करेगा खुदा नहीं माफ़ करने वाला है। ये चीज़ जहन में रहे, ज़बान से जो गुनाह होते हैं उनमें अक्सर गुनाह वो हैं कि जिनका ताल्लुक हुकूकुल नास से है। ज़बान से होने वाले तोहमत, इफ्तिरा, गीबत, तमस्खुर, ताना, बुरे अलकाब, चुगलखोरी, गीबत, अभी फेरिस गिनाई ना, अक्सर गुनाह वो हैं कि जिनका ताल्लुक हुकूकुल नास से। लिहाजा छोटी छोटी चीज़ों में हमने मजाक उड़ाया, ये हुकूकुल नास में हम बंधते जा रहे हैं। अब सोचिए रोज़े महशर क्या होगा। ये हमारे टॉपिक में नहीं शामिल है, लेकिन सिर्फ एहसास के लिए कहते चले इतना कि शायद रोज़े महशर एक छोटे से जुमले के लिए वो हमसे कह दे कि माफ़ करवाना है, हाँ अपनी पूरी ज़िंदगी की नमाज दे दो तो हम माफ़ करेंगे, ये कीमत है, करवाना है करवाओ, जाओ आगे जाओ, क्या करेंगे बोले। छोटी चीज़ में इतनी बड़ी कीमत हमको अदा करनी पड़ी, लिहाजा यहीं से मामलात को क्लियर रखें। और अगर हो गया है तो किसी से सॉरी कहने में क्या मुश्किल है, यही माफ़ करवा ले फ्री में माफ़ हो जाएगा। वहाँ अगर उसने कीमत मांग ली मुश्किल हो जाएगी, नहीं दे पाएंगे कीमत। लिहाजा यहीं की चीज़ को यहीं क्लियर करके जाए, यहीं पे ख़त्म करके जाए। हमारे यहाँ बास मौक़ों पर रस्म है, लोग ज़्यारत पे जाते हैं, हज पे जाते हैं तो लोगों से माफ़ी मांग के जाते हैं। अच्छी यानी उसी से मखसूस ना करें, लेकिन उस अनवान से एक अच्छी चीज़ है, बशर्ते कि लौट के फिर वैसे ही ना हो जाए, वरना फिर रस्म है ना, फ़ायदा क्या फिर इसके होने का। तो बहरहाल ये तमस्खुर मजाक का उड़ाना ये किस बुनियाद पे है, तकब्बुर की बुनियाद पे, घमंड की बुनियाद पे। खुदा कहा कि तुम ये समझते हो कि तुम बड़े हो, शायद वो तुमसे बड़ा है। और फिर जो इसका शान नज़ूल है कि यहाँ चूँकि तफसीली गुफ्तगु नहीं है इसलिए हम उसको नहीं पेश करेंगे, इसका जो शान नज़ूल है उसमें ये चीज़ एकदम क्लियर वाज है। लिहाजा या अय्युहल लज़ीन आमनू ला यस्खर कौम मिन कौम असा यकूनु खैरा, ऐ साहबान ईमान तुम में से कोई कौम दूसरी कौम का मजाक न उड़ाए, असा यकूनु खैरा शायद वो तुमसे बेहतर हो। इसी तरीके से खैरा मिनहुम वला निसाउ मिन निसाइन, और औरतें भी बाज़ औरतों का मजाक ना उड़ाएं, असा अन यकुन्ना खैरा मिनहुन्ना शायद वो उनसे बेहतर हो। इसका भी शान नज़ूल है और उसी एतबार से जनाब उम्मे सलमा का दूसरी बाज़ अज़वाज मजाक उड़ाती थी उनके पहनावे और कद की बुनियाद पर, देख रहे हैं ऐसे ही है। ये मिसाल इसलिए देती कि हमें मालूम हो कि हम भी इसी एतबार से मजाक उड़ाते हैं। बहुत छोटी सी चीज़ है, लेकिन ये छोटी चीज़ बाज़ औक़ात बड़े बड़े मसाइल और मुश्किलात पैदा कर देती है। तो एक चीज़ क्या है, मजाक का उड़ाना। माह मुबारक रमज़ान है, तकरीबन 21 रोज़ों के बाद यकीनन हमारा दिल नरम हो जाना चाहिए काफ़ी हद तक। अगर इस नरम दिल में ये अखलाकी मबाहिस बैठ जाए, बहुत उमूमी है, बहुत सामने की चीज़ें, थोड़ा सा डराई भी है सुनने में, आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम भी होगी, तकलीफ़ भी होगी, लेकिन शायद इन चीज़ों पे अमल करें हम तो ज़िंदगी तब्दील हो जाए। और ये वो मबाहिस हैं जिससे ज़िंदगी नहीं, हो सकता है कि हमारा माशरा चेंज हो जाए, और होगा यकीनन होगा, अगर लोग इज्तिमाई तौर पे इस पे अमल करें तो यकीनन हमारा माशरा
चेंज होगा। खूब, हमने तवारुकन एक चीज़ गुफ्तगू पेश कर दी, इंशाल्लाह कल इसको हम यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। हसबे दस्तूर अगर किसी के जहन में कोई सवाल हो तो आप सवाल पूछ लें, यहाँ तक की गुफ्तगू में सवाल कल से। खूब, सवाल कल से है। हुकूक उन्नास, हुकूक उल्लाह, इसको हम उर्दू में बता दें, वो हक जो अल्लाह का है उसको हुकूक उल्लाह कहा जाता है या हक उल्लाह कहा जाता है। हक वाहिद है, हुकूक जमा। हक उन्नास या हुकूक उन्नास, जो लोगों का हम पे हक होता है। नमाज नहीं पढ़ी आपने तो अल्लाह का हक आप पे है। किसी को मजाक उड़ाया, गीबत की, तो ये उसका हक आप पे है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।